CAG रिपोर्ट बिहार 71,000 करोड़ एनडीए सरकार बीजेपी जदयू पर घोटाला का आरोप है, लेकिन किसी भी गोदी मीडिया का इस पर कोई रिएक्शन नहीं है, कोई जानकारी नहीं है। जिस तरह से लालू जी को बदनाम किया गया था, उस तरह से कोई भी रिपोर्ट नहीं आ रहा है। ये देखने वाली बात होगी कि आगे लोग क्या करते हैं। जय हिंद, जय भारत।